प्रदेश सरकार द्वारा पालमपुर को नगर निगम बनाने के कैबिनेट के फैसले का भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया है। भाजपा कार्यकर्ताओं व स्थानीय व्यापारियों ने बाजार में पटाखे जलाकर और मिठाई बांटकर एक दूसरे का मुंह मीठा करवाया और पालमपुर के विकास के लिए इसे ऐतिहासिक कदम बताया। भाजपा नेताओं ने प्रदेश सरकार के इस निर्णय के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर, पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार, राज्यसभा सांसद इंदु गोस्वामी व प्रदेश महामंत्री एवं बुल फेडरेशन के अध्यक्ष त्रिलोक कपूर का आभार व्यक्त किया है। पालमपुर से मनोज रतन की रिपोर्ट।